हेलो दोस्तों, माई फ़ोन फिक्स में आपका स्वागत है एक नए वीडियो के साथ। तो दोस्तों, ये देख सकते हैं मेरे पास MI 7A का ये मॉडल है, जिसका ये देख सकते हैं जिसका किसी रीज़न से ये डिस्प्ले कनेक्टर डैमेज हो गया है। आप देख सकते हैं। तो कई बार ये मार्केट में मिलना मुश्किल हो जाता है। तो हम इसका इसी इसी का दूसरे जो डैमेज फ़ोल्डर होता है, इसमें से कनेक्टर निकाल के और इसमें हम लगाएँगे। तो मेरे पास एक टूटा हुआ ये डिस्प्ले आप देख सकते हैं, जिसका डिस्प्ले कनेक्टर ये ओके हैं, आप देख सकते हैं वीडियो में। तो इसका कनेक्टर हम निकाल के और उस फ़ोल्डर में लगाएँगे डिस्प्ले में। देखिए टूटा हुआ फ़ोल्डर है। तो इसके लिए सिर्फ हम आयरन की मदद से ही इसको निकालेंगे। तो सबसे पहले हम आयरन को एक सेट करेंगे। उसके बाद ऐसे इसको हम दबा देंगे ताकि ये हिले नहीं जब हम कनेक्टर इस पर रखें। और उसके बाद जो पुराना हमारे पास डिस्प्ले है, उसके कनेक्टर पे हल्का सा पेस्ट लगाएंगे, सोल्डर पेस्ट, फ्लक्स पेस्ट लगाएंगे इस पर। फ्लक्स पेस्ट लगा के और आयरन पे हम इसको टच करेंगे। और जैसे ही इसका सोल्डर मेल्ट हो जाएगा, हम चिमटी की मदद से इसको उठा लेंगे। देख सकते हैं वीडियो में हमने इसको कितने आसानी से हटा दिया। और उसके बाद हम जो फोल्डर जो हमारे पास टूटा हुआ डिस्प्ले है जो फ़ोन के साथ, उसके डैमेज कनेक्टर को हम निकालेंगे ठीक इसी प्रोसेस की तरह। हल्का सा टच करेंगे और जैसे ही सोल्डर मेल्ट हो जाएगी, हम इसको भी हटा देंगे। देखिए कितनी आसानी से ये हट गया। उसके बाद हम इस पर थोड़ा सा PPD पेस्ट अप्लाई करेंगे इसके कनेक्टर पे, और थोड़ा फ्लक्स लगा के इसको दोबारा डिसोल्डर कर देंगे। कि जब हम कनेक्टर लगाएंगे तो ये काफ़ी कम टेम्परेचर पे मेल्ट हो जाएगा। देखिए आयरन की मदद से डिसोल्डिंग कर दिया इसको। उसके बाद हम फिर इसको दोबारा आयरन पे सेट करेंगे और थोड़ा सा कनेक्टर पे हल्का सा फ्लक्स यूज करेंगे ताकि सोल्डर हमारा सही से मेल्ट हो। उसके बाद कनेक्टर को हम सेट करेंगे। उसके बाद से आयरन पे हल्का सा टच करेंगे और जैसे ही इसका सोल्डर मेल्ट होगा, हम चिमटी की मदद से इसको थोड़ा सा प्लस करके सेट कर देंगे। देखिए ये प्लस हमने कर दिया। उसके बाद से हम इसको हटा लेंगे। देखिए दोस्तों कितनी आसानी से ये कनेक्टर चेंज कर दिया। उसके बाद इसको हम थोड़ा ब्रश से साफ़ कर लेंगे। ब्रश से साफ़ करने के बाद हम थोड़ा सा कपड़े से इसको साफ़ कर लेंगे ताकि जो एक्स्ट्रा पेस्ट हो वो हट जाए। देखिए कितना अच्छे से ये
कनेक्टर लग चुका है, देख सकते हैं कितने अच्छे से बिल्कुल कंपनी की तरह लग चुका है। अब आपको मैं दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। उसके बाद हम इसको बोर्ड में लगाएंगे। देखिए जूम करके दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ आपको। देखिए कितना क्लियर लग चुका है। उसके बाद से हम इसको बोर्ड पे लगाएंगे। बैटरी दोबारा निकाल के लगाएंगे और देखेंगे कि हमारा कनेक्टर सही तरीके से लगा है कि नहीं। देखिए दोस्तों, हमारा कनेक्टर सक्सेसफुली लग चुका है। दोस्तों, ये वीडियो हमारे उन टेक्नीशियन भाइयों के लिए था जो कि ये कनेक्टर लगाने में काफ़ी डरते हैं, कि उनको लगता है कि प्लास्टिक का कनेक्टर लगाने के लिए महंगे SMD और महंगे टूल की ज़रूरत होती है। दोस्तों, जो भी आपके पास सोल्डर आयरन है उसकी ही मदद से हम ये आसानी से लगा सकते हैं। तो दोस्तों, अगर ये वीडियो पसंद आया है तो उसको लाइक करिएगा, और अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो उसको सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।